बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल कदीम तिब्ब यूनानी और मैं हूँ आपका मेज़बान हकीम हबीबुल्लाह। बहुत नाज़रीन, आज मैं एक शरबत का नुस्खा देने जा रहा हूँ क्योंकि आगे सर्दी का मौसम आ रहा है। सर्दियों में अक्सर कमज़ोर लोगों को खांसी हो जाती है, या जिनको खांसी की मर्ज़ है, ये फेफड़े कमज़ोर हैं, हवाई नालियों में बलगम थोड़ी थोड़ी जमी रहती है, खांसी आती है, या हल्का फुल्का दमे तक भी ये काम करता है। भरपूर दमे पे नहीं, पूरे दमे पे नहीं, हल्का हल्का जो दमा खांसी की वजह से हो जाता है, सांस फूल जाता है, सांस ऊपर नीचे हो जाता है, सांस बंद होने की कोशिश करता है, तो उनके लिए ये बहुत अच्छा है। बिलखुसूस बच्चों के लिए बड़ा अच्छा है जो खांसी में मुब्तला हो जाते हैं, नज़ला ज़ुकाम में मुब्तला हो जाते हैं। तो उसका सुन लें, ज़ूफ़ा बनफ़शा मुलट्ठी, ज़ूफ़ा बनफ़शा मुलट्ठी 1 तोला ले लें, 3 पाव पानी डाल दें, बल्कि 1 किलो पानी डाल दें। 1 किलो पानी डालकर रात को रख दें, सुबह उसको आग पे रखें। जब पानी 1 पाव रह जाए, 1 पाव पानी रह जाए अंदाजे के साथ, तो इसको उतार कर ठंडा कर लें, ठंडा करके खोल लें। तो इसमें आधा किलो चीनी डाल दें, वो जो पानी बचेगा, तो उसको आग पे पकाएं। जब वो गाढ़ा हो जाए, शरबत के मुकाबले में आ जाए, तो उसको उतार दें, ठंडा करके बोतल में डाल लें। छोटा चम्मच सुबह शाम इसकी ग़िज़ा है, ये खुराक है इसकी। तो ये बड़ों के लिए छोटा चम्मच सुबह शाम, छोटों के लिए छोटे बच्चों के लिए ये कतरों के हिसाब से देना है। तो इंशाअल्लाह इससे ये खांसी, जमा हुआ रेशा, पका हुआ रेशा, कच्चा रेशा, ये सब ख़त्म हो जाएगा। हवाई नालियाँ खुल जाएंगी, फेफड़े जो हैं ये इंशाअल्लाह तरोताज़ा हो जाएंगे। बहुत अच्छी चीज़ है, बनाएं और दुआ में याद रखें। अस्सलाम वालेकुम।